ये बाइक कहाँ जा रही है? और वो भी अपने आप जा रही है। चल जल्दी से पकड़ते हैं इसे। हाँ बेटा, बिल्कुल सही काम कर रही है। ये लो बेटा रिमोट। थैंक यू मम्मी। मिल गई। अरे ये क्या कर रहे हो तुम दोनों? तुमसे क्या मतलब? ये बाइक हमारी है। अच्छा ये बाइक तुम्हारी है तो इसको आगे बढ़ा के दिखाओ। बेटा जरा दिखाई नहीं। अरे ये कहाँ गया? प्लीज मुझे नहीं चाहता और आज के बाद मैं ऐसा कभी नहीं करूंगा। आ गया लाइन पे। बच गया। भाई तू ठीक